तो गाइस ये देख सकते हैं इसका जो ब्रेक शू का सारा असेंबली है वो क्लीन हो रही है। ब्रेक शू बोलते भैया क्या बोलते हैं? हाँ ब्रेक शू होता है ना, सारी इसकी क्लीन करी जा रही है। अगर आप भी स्कूटी में ऐसी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं कि वो आप ब्रेक दबाते तो ज़्यादा वो कच कच की नॉइस सी करती है, तो आप जरूर उसको ब्रेक शू को साफ़ करना कंसिडर कीजिए, उससे ये प्रॉब्लम जो है आपकी सॉल्व हो जाएगी। या ब्रेक शू अगर घिस रहे हैं तो भी ये दिक्कत आपकी हो सकती है इसमें। बाकी जो इसका सर्कल है, इनर सर्कल है, इसको भी आप साफ़ करवा सकते हैं इसके लिए, ठीक है। ये कंप्लीट पूरा सेट साफ़ होता है इसका। बाकी अगर आप इसमें ऑयलिंग प्रॉपर रखेंगे तो उसके बाद भी मतलब इसमें फ़र्क पड़ता है, आपको ब्रेकिंग में फ़र्क पड़ेगा, ब्रेक शू की इसकी लाइफ भी बनी रहेगी इसकी वजह से।